समस्या है, इसके लिए एक मैं आपको बहुत सा होम रेमेडी बता रही हूँ। ये आपने इस लैम्प को बनाइए। ये बड़े बड़े नमक हैं, आपको किराने की दुकान में मिल जाएंगे। और ये सरसों का तेल से बना लीजिए। वैसे सर्दी जुकाम अगर जिसको भी है इससे ख़त्म हो जाती है। एक बार ट्राई कीजिए, कमेंट से बताइएगा कैसी लगी है मेरी वीडियो। बाय, सी यू इन माय नेक्स्ट ब्लॉग।